मित्रों नमस्कार। आज मैं आप सबों के समक्ष आयुर्वेद की बहुत ही पुरानी औषधि है जिसे हम स्फटिका भस्म के नाम से जानते हैं। इसे हिंदी में फिटकिरी भी कहते हैं। इसका मात्रा 2 से 4 रत्ती मधु या घी के साथ किया जाता है। इसको भस्म जो है सुजाक, रक्त पदार्थ, खांसी, फेफड़े की कमजोरी, राज्य क्षमा जिसे टीबी कहते हैं, निमोनिया, मूत्रकक्ष, त्रिदोष, प्रमेह आदि व्याधियों में किया जाता है। इसकी भस्म रक्त शोधक है, ये खून को साफ करता है। इसके सेवन से बढ़े हुए श्वास, काश, कफ, कोल्ड, छाती में कफ का बैठ जाना, फेफड़े में जल का जमाव, इन सब व्याधियों में कफ को निकालने के लिए अमृत के समान गुणवान है। कभी कभी हृदय में, फेफड़े में बहुत ज़्यादा कफ का निर्माण होने लगता है और वह हार्ट हो जाता है। ऐसी अवस्था में यह भस्म बहुत ही उपयोगी साबित होता है। बच्चों के भीतर कुकुर खांसी, यह बीमारी बच्चों को अधिकतर होती है। इतनी जोर से खांसियाँ उठती है कि बच्चे परेशान हो जाते हैं, छाती में दर्द होने लगता है। ऐसे स्थिति में 1 रत्ती स्फटिका भस्म, 1 रत्ती परवाल पिष्टी को मधु में मिलाकर सुबह, दोपहर, शाम अगर हम बच्चों को दें तो त्वरित लाभ की प्राप्ति होती है। सभी प्रकार के विषों पर भी इसका प्रभाव पड़ता है। इस तरह सर्प को काटने के स्थिति में भी स्फटिका भस्म का जो प्रभाव है बहुत पॉजिटिव रहता है। लाल फिटकिरी भस्म के प्रयोग से प्लेग के रोगी में जब बुखार बहुत तेज हो, गर्मी के मारे रोगी व्याकुल हो जाए, ऐसी स्थिति में इसका प्रयोग हम करते हैं। मलेरिया जिसमें पारी पारी से बुखार आता है, जब बार बार ज्वर आता है तो ज्वर का वेग किसी दवा से कम ना हो रहा हो तो लाल फिटकिरी भस्म 4 रत्ती मधु के साथ दें। 2-3 बार देने के बाद ही बुखार का शमन होने लगता है। नेत्र रोग में 2 रत्ती चूर्ण गुलाब के जल में मिलाकर इसके लोशन को आँखों में डालने से आँखों की सुर्खी और आँखों में कीचड़ का आना बंद हो जाता है। स्त्रियों को ज़्यादा रक्तस्राव होने पर, नाक से अधिक खून बहने पर अगर इसका भी प्रयोग हम करते हैं तो त्वरित लाभ प्राप्त होती है। मित्रों, कभी कभी खांसते खांसते छाती से भी रक्त का स्राव हो जाता है या छाती में कहीं चोट लगने से खून आने लगता है तो 4 रत्ती फिटकिरी भस्म मिश्री के साथ मिलाकर सुबह शाम देने से उसका रक्त स्राव बंद हो जाता है, कमजोरी दूर हो जाती है, भीतर के घाव भरने लगते हैं, शरीर में चोट लग जाने पर उस स्थान पर रक्त जम जाता है, उसे भी वह ठीक करता है। इसको फिटकिरी का प्रयोग दूध के साथ भी आप कर सकते हैं। घरेलू दवाओं में फिटकिरी अपूर्व चमत्कारी दवा है। यह सुगमता से मिल भी जाता है, अतएव इसके गुण धर्म के वर्णन में कच्ची फिटकिरी के भी
उपयोगों का वर्णन प्राप्त होता है। इसका निर्माण विधि, फिटकिरी को आप एक तावे पर गरम कर लें। अगर आप तावे पर इससे गरम कर लेते हैं तो यह लावा की तरफ फूट जाता है। ऐसे खरल कर लें, खरल करके एक साफ शीशी में भर लें। तत्पश्चात प्रयोग करने से पूर्व 2 रत्ती से 4 रत्ती तक इसका प्रयोग आप दिन में 2 से 3 बार कर सकते हैं। रोगानुसार आप इसका प्रयोग कर सकते हैं। इसे मधु में मिलाकर मरीज को दिया जाता है। मधु की उपलब्धता न होने पर आप दूध में या मलाई में भी मिलाकर इसका प्रयोग कर सकते हैं। मित्रों, मुझे उम्मीद है कि स्फटिका भस्म के लाभ से आप भी इसे प्रयोग में लाएंगे, आप भी लाभान्वित होंगे और अपने रोगों से छुटकारा पाएंगे। अगर यह कंटेंट आपको पसंद आई हो तो इसे आप लाइक, शेयर एवं सब्सक्राइब अवश्य करें। धन्यवाद।